Okay, we can start. Today's lecture is about one more type of ADC, which is known as successive approximation type ADC. Yesterday, jo humne dekha counter type ADC, just to overcome some of the drawbacks of that type of ADC, we see now the second type of ADC. Kuch drawbacks the usme. Anyone of you, kya drawback tha usme? Very quickly. Slow tha hamara. Exactly right. Wo slow tha because jab bhi kabhi hum count rather koi naya input dete the, to it had to always start from 000 and wahan se fir 2 raise power n वगैरह clock cycles जितने भी clock cycles दे रहा था वो हमने देखा. So ये जो counter है, sorry ये जो ADC है, it is kind of an optimized counter type. This still will be same as counter type. Structure is same as counter type. But बस जो हमारा counter slow था उसको हमने change कर दिया by a successive approximation register. That is how this becomes one more type of ADC. So point number one यहीं पे बन के आएगा. That we had some drawbacks in, you can make your notes simultaneously because we lost already so much of time. So I'll be very brief in explaining this. So one of the drawbacks of our previous type of ADC, that is counter type of ADC, was it was very slow. To overcome that, we replaced the counter, the common counter, by a successive approximation register. And it starts again in the same manner. We apply our analog voltage at the terminal, at the positive terminal of the inverting amplifier. Sorry, this amplifier. I'll just call it amplifier because inverting non-inverting depends upon how we apply the voltages. So we apply the analog voltage or the analog value to be converted into a digital form at the positive terminal. The output of this comparator goes to the control circuit. हमारे counter type ADC में control circuit क्या था? Durdana. Durdana, are you there? Yes, sir. Okay, क्या था वो control circuit क्या था? आप थे कल के lecture में? It was an AND gate. Anyways, moving on further. Then we saw that the output of this digital to analog converter kahan pe ja raha tha? Hamare is as a feedback ja raha tha wo towards this operational device. So the rest of the things are to be explained in the same manner. I won't explain them again. Ki iska output ja raha hai DAC mein, DAC isko convert kar raha hai. Ek reference voltage VAR generate hoke aa rahi hai. And operational amplifier continuously compare kar raha. So ye story sari same rahegi. So I'll save time. Shall I save some time in this? Because I think this is already explained कि ये कैसे काम करता है. ये operational amplifier अगर positive पे higher input है तो this will supply logic 1. That will go to control circuit and it will enable this. So अगर आप इसमें सीखने की बात है वो यही है कि successive approximation register कैसे काम करेगा या इसका algorithm क्या है. So we will try to understand the same thing by taking an example. Suppose we have 3 bits over here and this is the MSB bit and this is the LSB bit. ठीक है जी. So successive approximation register, आप लिख सकते हैं explaining the operation of SAR type ADC. SAR type ADC. सो ऑपरेशन में आप ऑपरेशनल एम्पलीफायर को डिस्क्राइब करेंगे कि इस पे हाई वोल्टेज होगी, लॉजिक वन आएगा, कंट्रोल सर्किट एनेबल होगा, उससे सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर जो होगा वो एनेबल होगा. अब जाके सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर का काम क्या है वो समझिए जरा, या इसका एल्गोरिथम क्या है वो समझिए जरा. सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर जो है इट विल ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम लाइक 100. I'll just make it here so that we have enough space. So it will start from 100. What does this mean? That aapki MSB bit hamesha set ho jayegi and all other bits are resetted. So the starting count for SAR register, ya jahan se shuru karega approximation karna ki kya hai exactly number ka value,
तो इट विल मेक जो ही इसको पहला क्लॉक पल्स आएगा या जो ही फर्स्ट टाइम हम सर्किट ऑन करेंगे तो एस ए आर सेट हो जाएगा टू 100. सो यू कैन राइट दिस पॉइंट दैट द स्टार्टिंग काउंट ऑफ द मोमेंट वी स्विच ऑन द सर्किट. यू कैन राइट द मोमेंट वी स्विच ऑन द सर्किट इन दिस टाइप ऑफ रजिस्टर द एम एस बी बिट ऑफ. आर यू राइटिंग विद मी? Are you writing? Yes, sir. Both. Okay. Yes, The sir. MSB bit of the SAR will be set to one. Okay. As long as VA is greater than VAR, that is the reference value or the feedback value, as long as VA is greater than VAR, the successive approximation register The successive approximation, as long as VA is greater than VAR, the successive approximation register sets the next bit of after MSB. VA is greater than VAR. The SAR will set the next bit after the previously set bit. I think this is the right terminology. Will set the next bit after the previously set bit. तो previously आपने कौन सी bit set की? हसीब आप line पे हैं? हसीब? Are you there, हसीब? Yes sir. Okay, बेटा हसीब देखिए ये जो भी हम topics पढ़ रहे हैं ना ये नए हैं. इनका previous topic से कोई relation है ही नहीं. ठीक है? So previous topics were basically related to counter and all that. So उसका इनसे direct correlation नहीं है. तो आप यहाँ से समझना शुरू करो. ये simple एक circuitry है, एक operational amplifier है. इसका operation ये होता है, अगर इस वाले terminal पे voltage ज़्यादा है, output one होगा. Please eyes on board, हसीब. अगर जब तक इस वाले terminal की voltage suppose ये greater है या ये दोनों बराबर है, output हमेशा one आएगा. The moment this voltage will become greater, output zero आएगा. ठीक है ना? इसका operation यही है. इसका मतलब जब तक VA higher है, ये control circuit को enable करेगा, control circuit इस SAR को enable करेगा, और ये अपना operation करता रहेगा. क्या operation करना है इसको? जो previously set bit था, उसके बाद वाला bit ये set करेगा. Okay? Now say this is one case if VA is greater than VAR. Okay? लेकिन यहीं पे दूसरा case भी समझना है. If VA is less than VAR, what will happen is previously set bit ko ye reset karega ya dekhiye aap. Now when VA is less than VAR, the algorithm of the successive approximate register will reset the previously set bit and will set the next bit. नेक्स्ट बिट को तो सेट कर दिया, लेकिन मतलब यहां पे एक्स्ट्रा काम कर रहा है, वहां पे इसको थोड़ा ही काम करना था. सो ये मतलब सोया है, VA बड़ा है तो चलते जाओ भैया, VA बड़ा है तो नेक्स्ट बिट को सेट करो, VA बड़ा है तो नेक्स्ट बिट को सेट करो, तो चलते जाओ, आगे जाओ, आगे जाओ. लेकिन जब VA छोटा हो जाएगा तब वे जाग जाता है, ये बोलता है अरे कुछ तो हुआ, डिफरेंट हुआ कुछ, VA अब छोटा हो गया, मतलब रादर VAR बड़ा हो गया. किससे? प्रीवियसली जिस तरह हमने देखा था कि उस काउंटर टाइप में द मोमेंट यूर रेफरेंस ऑफ द फीडबैक वोल्टेज गोज हायर देन द input applied voltage, your response change or your output changes. So now what happens here, jab VAR bada ho jayega VA se, VAR ye wali voltage hai is wale negative wale terminal pe, jab wo badi ho jayegi, your successive approximation register algorithm will reset the previously set bit. Ya likhi ye line, when VA is less than VAR, the SAR will, likh liya aapne ki, shall I repeat? Shall I repeat or no? Yes, sir. So, the previously
set bit will be resetted, whereas the next bit will be set, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है? I'll just erase this so that we have enough room to draw. So again, so this is say, यहां कितने क्लॉक पल्स चले गए ये ऑपरेशन करने में, ऑब्वियसली एक क्लॉक पल्स चला गया, ठीक है? नाउ लेट्स मूव अहेड. अगर यहां पे भी अभी जो डेटा है वो इसके बराबर नहीं, हम क्या करेंगे? विल अगेन हैव टू केसेस. अगेन एज्यूमिंग दैट वी ए इज ग्रेटर देन वी आर या वी ए आर, तो क्या होगा? सीरत जरा बताइए. वी ए इज ग्रेटर देन वी ए आर, क्या होता है SAR algorithm में? VA greater than है VAR. SAR algorithm कहता है जो भी previously bits है उसको ऐसे ही रखो, just next bit को set कर दो. Okay? समझ आया? ये point सबको समझ आया? किसको नहीं आया? Please tell me now. समझ आया कि नहीं? Second clock plus impulse पे होगा जो आपने अब 111 लिखा. हाँ, ये चलता जाएगा. मैं आपको एंड में बताऊंगा. आप क्लॉक पल्स का मत सोचो, आप फिलहाल ये अल्गोरिथम पकड़ो कि प्रीवियसली जो सेट्स थी वो ऐसे ही रही, नेक्स्ट बिट सेट हो जाएगी. नाउ इन केस योर VA इज लेस देन VAR, क्या होगा? एनीवन? जीशान आप बता सकते हो? खाली प्रीवियसली सेट बिट पे ऑपरेशन होगा. वन तो एज इट इज रहेगा. प्रीवियसली सेट बिट कौन सा था? वन. ये हो जाए कन्वर्ट टू जीरो और ये वाला हो जाएगा सेट टू वन. समझ आया? इसको देखो. व्हेन वी ए आर इज ग्रेटर देन वी ए, प्रीवियसली सेट बिट इज रीसेटेड, यही रूल लिखा था ना हमने, व्हाइल एज द नेक्स्ट बिट इज सेट. उससे पहले वाली जो है उससे हमें कोई काम नहीं है, हमें प्रीवियसली सेट और नेक्स्ट बिट से बस काम है, ठीक है जी? तो 110 से दो स्टेट्स निकली. इसी तरह यहां पे भी कैन यू जस्ट ड्रॉ इट ऑन योर ओन. 010 यहां पे भी जब वी ए इज ग्रेटर देन वी ए आर, जीरो था, वन था, कुछ नहीं, ये आराम से बैठा है. वी ए इज ग्रेटर देन वी आर, जो था जैसे था, नेक्स्ट वाली बिट को बस सेट कर दो, चलते जाओ आगे, आसान ऑपरेशन है. लेकिन जब वी ए इज लेस देन वी ए आर, ये क्या करेगा? जीरो तो एज इट इज जीरो ही है. प्रीवियसली सेट बिट कौन सी है यहां पे? बीच वाली, वो रीसेट हो जाएगी और नेक्स्ट वाली बिट सेट हो जाएगी. समझ आ रहा है? तो हो गए हमारे दो या दो स्टेप्स. क्लॉक पल्स आएगी उस पे कैसे दो वैल्यू चेंज? नहीं, आप ये मत, ये सवाल आप रहने दीजिए. आप रुकिए एक मिनट, मैंने कहा आपको ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा. आप इस, आप बस मुझे ये बताइए, ये आपको समझ आ रहा है? ये एल्गोरिथम समझ आ रहा है? ये फ्लो समझ आ रहा है? यस सर. हाँ, बस लेट मी कंप्लीट, यू विल अंडरस्टैंड इट ऑन योर ओन. सो अगेन सेम प्रोसीजर, वी ए ग्रेटर देन वी ए आर, व्हाट विल हैपन? जो जैसा है चलने दो. लेकिन चूंकि आप तीनों बिट सेट हो चुकी है और चौथी बिट है ही नहीं, तो एज इट इज यही कंडीशन आएगी. ओके, नेक्स्ट केस, VA is less than VAR. क्या होगा? Previously set bit जो थी ये वाली वो हो जाएगी reset और अगली वाली हो जाती set. लेकिन अगली वाली है ही नहीं तो और कुछ करने की जरूरत नहीं है. यहां पे previously set bit ये है, ठीक है? इसके बाद वाली अब set हो जाती, लेकिन कोई है ही नहीं तो as it is 101 ही आएगा. अगर कम है, आई मीन द ग्रीन वन एक्चुअली, इट इज दिस वन. सो व्हाट विल हैपन इज प्रीवियसली सेट बिट ये है, ये क्या हो जाएगी? रीसेट. ओके, समी कैन यू हेयर अस? समी कैन यू हेयर अस? Okay. Now in this case, ये वाला केस है, इसको मैं थोड़ा नीचे लिखता हूं. इस केस में एज इट इज रहेगा बिकॉज लास्ट की बिट सेट है ऑलरेडी. लेकिन
जब VA लेस होगा क्या होगा, प्रीवियस सेट बिट रीसेट हो जाएगी, दैट इज 0 1 0 लास्ट के केस में एज इट इज रहेगी 0 0 1, लेकिन जब लेस होगा तो क्या होगा 0 0 0। तो अगर आप ध्यान दें आपके सारे स्टेट्स कवर हो जाते हैं इन द लास्ट स्टेज, इन द लास्ट आई विल से लास्ट स्टेज ऑफ द एल्गोरिथम। ठीक है, सो इट मींस मुझे अगर 3 बिट का डेटा या 3 बिट का कोड जनरेट करना है तो ये पहला क्लॉक पल्स निकाल देता है मुझे 2 स्टेजेस, दूसरा निकालता है 4, और तीसरा निकाल देता है सारे स्टेट्स। व्हाट आई मीन टू से इज दैट ये है ना सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन। अप्रोक्सीमेशन क्या कर रहा हूं मैं, जो इनपुट है वो किसके बराबर है, इनपुट जो है मैंने वोल्टेज अप्लाई की इनमें से किसके बराबर है। लेकिन मुझे मोर एक्यूरेसी के लिए ऑब्वियसली वेट करना पड़ेगा, कब तक, जब तक तीनों या जब तक सारी स्टेट्स ना आ जाए। और यहां पे सारी स्टेट्स कब तक हो गई, जस्ट इन 3 क्लॉक पल्सेस। सो एक लाइन लिखिए, इन SAR टाइप ADC, इन SAR टाइप ADC, आर यू राइटिंग विद मी, इन SAR टाइप ADC द मैक्सिमम नंबर ऑफ, नहीं, इन SAR टाइप ADC फॉर n बिट कन्वर्शन, फॉर n बिट कन्वर्शन मैक्सिमम नंबर ऑफ क्लॉक पल्सेस रिक्वायर्ड विल बी n। ओके, प्रीवियस केस में कितना था, कितने क्लॉक पल्सेस लग रहे थे प्रीवियस केस में, 2 रेज पावर n-1, राइट। सो कैन यू सी द चेंज इन द स्पीड, क्योंकि देखिए ये मेथड जो है अप्रोक्सीमेशन मेथड है। मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है मेरा जो इनपुट एनालॉग वोल्टेज है वो किसको एग्जैक्टली रिलेट कर रहा है। लेकिन वो रिलेट करने से पहले पहले मुझे वो वैल्यूज तो होनी चाहिए ना, वो जनरेट होनी चाहिए वो स्टेजेस। सो आई विल हैव टू वेट फॉर 3 क्लॉक पल्सेस इफ इट्स अ 3 बिट एनकोडेड आउटपुट। नाउ इफ आई एम यूजिंग 4 बिट्स देन हाउ मेनी क्लॉक पल्सेस, मे बी आई विल हैव टू कंटिन्यू, क्योंकि लॉजिकल है। मैंने कहा नेक्स्ट बिट सेट होती तो तब 1 1 1 आता ना, सॉरी अगर मुझे आगे चलना होता तो फिर यहां से भी आता 1 1 1 1, बिकॉज यहाँ पे 1 बिट अभी भी रिसेटेड होती। सो तब जाके यहाँ पे कितनी स्टेज, कितनी कॉम्बिनेशन निकलती महरूश, अगर 4 बिट्स होती कितनी कॉम्बिनेशन निकलती, हाँ 16 16, एग्जैक्टली राइट। सो दैट मीन्स लेकिन कितने क्लॉक पल्सेस लगते, 4 क्लॉक पल्सेस, बिकॉज एन नंबर ऑफ बिट्स जो हमें एन बिट कन्वर्शन करना है तो एन क्लॉक पल्स लगते हैं। सो ऑब्वियसली एन क्लॉक पल्सेस लगेंगे, क्लॉक पल्सेस जो है कितने लगेंगे एन, तो टाइम कितना लगेगा, एन इंटू टी क्लॉक, जो टाइम होगा मैक्सिमम कन्वर्शन टाइम जो होगा वो होगा एन इंटू टी क्लॉक। ठीक है, दूसरा पॉइंट लिखिए, द डिफरेंस बिटवीन अ काउंटर टाइप ADC एंड SAR ADC इज दैट वी चेंज द काउंटर बाय एन SAR सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर। टिपिकली वी चेंज द काउंटर बाय एन SAR, या वी रिप्लेस द काउंटर, नॉट चेंज, रिप्लेस, वी रिप्लेस द काउंटर बाय एन SAR। टिपिकली द डिफरेंस बिटवीन द काउंटर टाइप ADC एंड दिस टाइप ऑफ ADC इज दैट वी रिप्लेस द काउंटर ऑफ अ काउंटर टाइप ADC बाय एन SAR टू जनरेट द SAR टाइप ADC। बाकी सारा स्ट्रक्चर सेम ही ऑलमोस्ट। ठीक है, वी चेंज द काउंटर ऑफ काउंटर टाइप ADC बाय अ
सक्सेसिव एप्रोक्सीमेशन रजिस्टर. सो टिपिकली एस ए आर इज इंप्लीमेंटेड यूजिंग अ रिंग काउंटर. Typically, the SAR is implemented using the ring counter. जो last stage है यहाँ पे, if it's not visible, last stage हमारी है 0 0 0. So, anyways, typically SAR is implemented using a ring counter that successfully sets the bits with clock अब इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ये है कि द कंट्रोल सर्किट इज यूज्ड टू रिसेट द करंट oblique present or present set bit is used to reset the current or present set bit in SAR the control circuit is used to reset the current or press set bit. ठीक है ना, जो current set bit होती है या previously set bit जो होती है उसको reset कौन करता है? हमारा control circuit. ठीक, किस basis पे? is used to reset current or present set bit in SAR when analog voltage is less than the feedback voltage. When analog voltage is less than the feedback voltage. इसमें हैश करके ये पॉइंट लिखेंगे लास्ट में, ये पॉइंट दैट कन्वर्शन टाइम here किसके लिए, किस वाले केस के लिए? कन्वर्शन टाइम इज इंडिपेंडेंट ऑफ इनपुट एनालॉग वोल्टेज. इनपुट एनालॉग वोल्टेज वैल्यू कन्वर्शन टाइम इज इंडिपेंडेंट ऑफ conversion time is independent of input analog voltage value. ये point समझ आया? जीशान आप बता सकते हैं ये point क्या है? जीशान, are you there? So
we realize that this is one of the major difference in previous and this counter. Previous counter mein, everyone please eyes on board and listen to me. This is the most important conclusive point of today's lecture that differentiates and will help you to remember both lectures in just a blink of an eye. So the major difference between the previous type of the counter and this type of counter is, are you there? Are you listening? I mean, am I audible? Or has, huh? Yes, sir, it's clear. Okay. So the main difference is that in previous type of the counter, अगर मेरा एनालॉग वोल्टेज से था फॉर एग्जाम्पल 1 वोल्ट, तो जो ही मेरा सर्किट स्टार्ट होता था तो कन्वर्शन फास्ट होता था, ठीक है, क्योंकि 1 वोल्ट जल्दी आता है. नाउ फ्रॉम 0 to 1, बस इसको चेक करना था. नाउ इफ माई एनालॉग वोल्टेज वैल्यू वो से फॉर एग्जाम्पल 6 वोल्ट, तो काउंटर हैड टू फर्स्ट काउंट फ्रॉम 0, 1, 2, 3, 4, 5 एंड फाइनली 6. इसको बोलने में मुझे इतना टाइम लग गया, तो ऑब्वियसली कन्वर्शन में भी टाइम लगेगा. सो बट इन दिस केस योर कन्वर्शन टाइम इज हाउ मच, और इट इज डिपेंडेंट अपॉन व्हाट? इट इज डिपेंडेंट अपॉन एन. व्हाट इज एन? कि आप कितने बिट्स यूज कर रहे हो इस एनालॉग इनपुट को डिजिग्नेट या डिपिक्ट करने के लिए, ठीक है ना. नाउ इफ यू वांट टू इंक्रीज द रेजोल्यूशन, वेरी हाई नंबर ऑफ बिट्स, देन यू मे यूज मोर नंबर ऑफ बिट्स. सो इट डिपेंड्स ओनली ऑन द नंबर ऑफ द बिट्स, कितने बिट्स मैंने यूज किए इस एनालॉग इनपुट को रिप्रेजेंट करने के लिए. एंड इट इज फिक्स्ड इरेस्पेक्टिव ऑफ द वोल्टेज वैल्यू. सपोज फॉर एग्जाम्पल मेरा अगर एनालॉग वोल्टेज वैल्यू था 2 वोल्ट, 2 वोल्ट निकालने के लिए, एंड बिकॉज सारी स्टेट्स इसको पहले निकालनी है, तब तक कन्वर्जन कंप्लीट नहीं हो जाएगा. यहाँ पे कन्वर्जन कंप्लीट नहीं है, यहाँ पे कन्वर्जन कंप्लीट नहीं है. ओनली व्हेन आई एम एबल टू फाइंड ऑल द स्टेट्स पॉसिबल विद 3 बिट्स, तब कन्वर्जन कंप्लीट हो जाएगा. सो 2 वोल्ट अगर मेरा इनपुट है, तो मुझे लग रहा है 1, 2, 3, 3 क्लॉक पल्सेस. अगर मेरा 7 वोल्ट है एनालॉग वोल्टेज इनपुट, तो मुझे लग रहा है 1, 2, 3. सो कन्वर्जन टाइम इज एब्सोल्युटली सेम एंड इज इंडिपेंडेंट ऑफ द इनपुट एनालॉग वोल्टेज वैल्यू. समझ आए ये पॉइंट? यस और नो? यस और नो? समझ आए ये पॉइंट? आर वी कनेक्टेड? नहीं, पॉइंट समझ आया? जिसको नहीं आया प्लीज नो बता दीजिए, इट्स एब्सोल्युटली फाइन. जिसको नहीं आया समझ बताइए. एनीवन को समझ नहीं आया? जी हाँ, ऑब्वियसली वी विल हैव टू इंक्रीज द नंबर ऑफ बिट्स, ठीक है. जरा आप लोग जल्दी, अब जी जरा आप सब लोग जल्दी से एक बार इसके लिए जरा कीजिए, मुझे बताइए. मैंने जो सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्ट, आई वांट टू सी दिस ऑन द नोट्स ऑफ एवरीवन, एंड आई वांट यू टू सेंड दिस इन द ग्रुप राइट नाउ. एंड देखिए जी, आपके लिए क्वेश्चन है. क्वेश्चन ये है, मुझे बताइए अगर सक्सेसफुल अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर के 4 बिट्स है, 1, 2, 3, 4, तो ये एमएसबी हो गई. सो क्वेश्चन इज एवरी फॉर एवरी वन ऑफ यू, इफ आई हैव नाउ 4 बिट SAR, दिस इज MSB एंड दिस इज LSB. तो क्या मैंने आपको रूल कहा? रूल ये है कि SAR क्या, जो ही हम स्टार्ट करेंगे इट विल ऑलवेज सेट द MSB बिट एंड ऑल अदर बिट्स आर रीसेटेड. ओके, ठीक. सपोज जो आपने कहा हमारा VA था 15, ठीक है. सो क्या हमें करना पड़ेगा, इस जरा आप सब लोग कीजिए. आई विल जस्ट टेल यू द स्टार्टिंग पॉइंट. क्या मैं एल्गोरिथम कैसे काम करता है, अगर VA ग्रेटर है, क्या VA ग्रेटर है VR से? ऑब्वियसली है, बिकॉज 15 है. तो क्या होगा, नेक्स्ट बिट सेट हो जाएगी 1100, ठीक है. लेकिन ये वाला केस भी निकाल लेते हैं, अगर VA लेस होता तो क्या होगा, प्रीवियसली सेट बिट रीसेट हो जाएगी और नेक्स्ट बिट सेट हो जाएगी और बाकी दोनों सेम रहेंगे. जरा ये एल्गोरिथम का ये पूरा चार्ट बनाइए और ग्रुप में सेंड कीजिए वेरी क्विकली. एवरीवन प्लीज डू इट एंड सेंड इट इन द ग्रुप. I'll be waiting for you. Accordingly, attendance hogi. Varna, goodbye. So, and by the way, this will conclude our today's lecture also for successive approximation register.
होगा यही, जो जो VA होगा ग्रेटर देन, सो विल ऑफ इन ऑल द केसेस। एंड कंक्लूजन ये है कि एक क्लॉक पल्स, दो क्लॉक पल्स, तीन क्लॉक पल्स और चार क्लॉक पल्स में हमारा सारा जो है वो ये जो निकल के आना चाहिए। सो दैट मार्क्स द एंड ऑफ टुडेज लेक्चर एंड यू कैन शेयर योर